वेलकम बैक डियर स्टूडेंट। हमारा टाइपिंग टेस्ट है जारी है जी। स्टूडेंट अपना तारीफ करवाएं। माय नेम इज नाइमजाद, मैं एमएस ऑफिस का कोर्स कर रही हूँ। मेरा पहला टेस्ट है होमवर्क का जी। मुनाइम आपसे सवाल भी किया जाएगा कि कोई सी 3 इनपुट डिवाइसेस के नाम बताएं। कीबोर्ड, माउस और स्कैनर। स्कैनर जी। वेरी गुड, लिखना स्टार्ट करें। फोर्टी 42 वर्ड पर मिनट जी। आपका स्कोर 50 से नीचे और 40 से ऊपर है, इस हिसाब से आपके 20 नंबर बनते हैं। वेरी गुड।